شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، نبي صلى الله عليه وسلم نے دین سیکھنے والوں کو خوشخبری سنائی ہے، جیسا کہ صحیح بخاری میں معاویہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سے یہ بات آئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یرد اللہ بھی خیر یفقہ فی الدین، وہ شخص جس کے ساتھ اللہ خیر کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کا فقیہ بناتا ہے، دین سمجھنے والا بناتا ہے، دین کا عالم بناتا ہے. اس حدیث میں ترغیب ہے کہ ہم اللہ کے خیر کو پانے کے لیے دین سیکھنے والوں میں سے بنے ہیں، اور دین سیکھنے کے لیے وقت نکالنا پڑتا ہے. جو یہ قربانی دیں گے، وقت نکالیں گے، دین سیکھیں گے، یاد کریں گے، پڑھیں گے، سمجھیں گے، تو اللہ تعالیٰ کا خیر بھی ملے گا، اور جتنی محنت کریں گے، جتنا سیکھیں گے، اتنا زیادہ اللہ کا خیر ملے گا. اور ہمیشہ اللہ کا دین، اللہ کا تقرب حاصل کرنے کی نیت سے سیکھنا چاہیے، تاکہ اللہ کا تقرب حاصل ہو اور اللہ کی رضا مندی حاصل ہو، اور ہمارا طلب علم اور اس راہ کی مشقتیں ہمارے لیے ہمارے گناہوں کا کفارہ ہوں اور درجات کی بلندی کا سبب ہو. آج کی مجلس میں جو کتاب پڑھنی ہے اس کا نام ہے اصول العمل، یعنی عمل کے اصول. کتاب کا جو نام ہے اس میں دو کلمے ہیں، ایک اصول ہے اور دوسرا عمل ہے. اصول اصل کی جمع ہے، اصل کے معنی بنیاد، اور بنیاد وہ ہوتی ہے جس کے اوپر عمارت کھڑی ہوتی ہے. بغیر بنیاد کے عمارت قائم نہیں ہوتی، اور کوئی بغیر بنیاد کی عمارت بنائے تو اس کا انجام ہلاکت ہے، بربادی ہے، خسارہ ہے. اور کبھی اصول کے معنی دلیل کے بھی ہوتے ہیں، تو اصول کے معنی یہاں بنیادیں ہیں، قواعد ہیں، دلائل ہیں، سبھی چیزیں مراد ہو سکتی ہیں. العمل، عمل سے مراد یہاں شرعی عمل ہے، شرعی عمل. اور عمل ایسا لفظ ہے جو قول اور فعل دونوں کو شامل ہوتا ہے. عمل میں قول بھی آتا ہے، وہ زبان کا عمل ہے، اور فعل بھی آتا ہے جو سب کو شامل ہے. اور عمل میں دل کا عمل آتا ہے، زبان کا عمل آتا ہے، اعضا کا عمل آتا ہے، مالی عمل آتا ہے، بدنی عمل آتا ہے، سب عمل کا لفظ ساری چیزوں کو شامل ہے. کبھی کبھی عمل کو اس کے خاص نام سے ذکر کیا جاتا ہے. دل کا عمل عقیدہ کہلاتا ہے، دل کا عمل علم کہلاتا ہے، دل کا عمل ایمان کہلاتا ہے، زبان کا عمل ہے، عمل کے حساب سے اس کو نام دیا جاتا ہے. اللہ کا ذکر ہے، زبان کا عمل ہے. لا الہ الا اللہ رسول اللہ کی گواہی ہے، شہادتین کا اقرار ہے، تلاوت قرآن ہے، امر بالمعروف ہے، نہی عن المنکر ہے. عمل کی تفصیل کے لحاظ سے اس کو خاص نام دیا جاتا ہے، اور عمل کا لفظ سب کو شامل ہے، زبان سے جو عمل ہے اور دوسرے اعضاء کے اعمال بھی ہیں. تو عمل کے اصول، کتاب کے اس نام سے اس کتاب کا مقصد بھی معلوم ہو جاتا ہے.
कि इस किताब में क्या चीज़ें बयान की गई हैं, अमल के वसूल इस नाम से मालूम होता है कि इस किताब में शरई अमल के उसूलों कवायद बयान किए गए हैं। जब शरई अमल के उसूलों कवायद हैं तो यकीनन ये हमारे शरई अमल से मुताल्लिक है और दीन से मुताल्लिक है, लिहाजा इसकी हाजत हर एक को है ताकि वो शरई अमल के उसूलों जवाबित जाने, बगैर शरई उसूलों जवाबित के शरई अमल ख़तरे में हो सकता है और शरीयत की मुखालफत या शरीयत के ख़िलाफ़ अमल करने की सूरत में अमल बर्बाद हो सकता है। शरई अमल के उसूल ज़वाबित जानने का फ़ायदा ये होगा कि अल्लाह के दीन का इल्म हासिल होगा और अमल हम दलील के साथ करेंगे, उसूल के मुताबिक अमल करेंगे तो हमारा अमल सही और मकबूल होगा और उसूलों की रोशनी में हम सही और गलत अमल के दरमियान तमीज़ और तफरीक कर सकते हैं। तो इन उसूलों का जानना बहुत ही अहम है क्योंकि उसूलों को जानने वाला वो आमाल को पहचान सकता है। रोड पर चलना है, रोड पर चलने के उसूल और कवायद हैं, उनका जानने वाला उसूल के ख़िलाफ़ चलने वाले को पहचान सकता है, अपनी गलती को भी जान सकता है, दूसरे की गलती को भी पहचान सकता है। ये उसूल और कवायद का फायदा है। उसूल महदूद होते हैं लेकिन उन उसूलों के तहत बहुत ज़्यादा अमल आते हैं जिनके बारे में आदमी फैसला कर सकता है। और किसी भी फन में, किसी भी मैदान में पुख्तगी हासिल करने के लिए उस मौजू, उस मैदान और उस सब्जेक्ट के उसूल कवायद को ख़ास तौर से जानना चाहिए। उसूल कवायद को जानने से आप वो चीज़ें जो आप नहीं जाने हैं उनके बारे में भी आप जान सकते हैं, समझ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसूलुल अमल वही अशरून असलन कुल्लुहा मुस्तखरजतु मिनल किताब वस्सुन्नह फ़क़्राहा बिअदिल्लतिहा वहफ़्ज़हा वअमल बिहा वअल्लिमहा। किताब की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से हुई है, फिर किताब का नाम है, इसलिए कि अगर टाइटल किताब का नाम भी रहे तो भी किताब के अंदर किताब का नाम मालूम हो जाए, इसलिए उसकी तकरार है। वही अशरून असलन, ये 20 उसूल हैं इस किताब में, अमल के उसूल कुल 20 उसूल बयान किए गए और ये 20 उसूल आपस में मुतदाखिल हैं, एक दूसरे में दाखिल हैं। उसका फ़ायदा ये होता है, कभी आप कह सकते हैं कि फ़लाँ उसूल से बेनियाज करता है, फ़लाँ उसूल की ज़रूरत नहीं थी, नहीं। उसूलों को ज़्यादा करने का मकसद ये है कि ज़्यादा चीज़ें हाईलाइट हो जाएं, ज़्यादा चीज़ें वाज़ह हो जाएं, क्योंकि हर आदमी दूसरे के बराबर नहीं है। एक आदमी तो समझ सकता है कि इस उसूल के अंदर वो फला फला चीज़ भी दाखिल है, मगर दूसरा आदमी जरूरी नहीं कि उसका ध्यान वहाँ तक पहुँचे, लेकिन जब उसकी वजाहत होगी तो वो भी पहचान लेगा। ईमान में शरई आमाल दाखिल है, मगर ईमान के साथ अल्लाह ने बार बार अमल साले का जिक्र किया है, आमन व अमल साले, उसकी अहमियत की वजह से और उसको हाईलाइट करने के लिए। ईमान, सिर्फ ईमान बोल देता तो कितने लोगों के यहाँ जो चीज़ अमल साले बोलने से उनके ऊपर वाज़ह होती है वो उतना नहीं समझ पाते। तो ये 20 उसूल आपस में मुतदाखिल हैं, जो उसूल जायद हैं वो इसलिए क्योंकि वो अहम है और इसलिए ताकि जो नहीं समझते हैं वो समझ जाए और वो उसूल मज़ीद पुख्ता हो जाए। कुल्लु मुस्तखरजतु मिनल किताब वस्सुन्नह, ये 20 उसूल कहाँ से लिए गए उनका बयान है, ये सब के सब किताब और सुन्नत से निकाले हुए हैं। ये सारे उसूल, 20 उसूल का मतलब कुरान और
पूछे इस किताब में किसी भी उसूल के तहत आप आयत और हदीस ही पाएंगे, कोई दूसरी बात नहीं पाएंगे। उसूल है, कायदा बयान किया गया, उसके तहत आयत और हदीस, तीसरी कोई चीज नहीं। अक़वालुन नास, अक़वालुल अइमा, कोई चीज नहीं। ये सारे उसूल कुरान और सुन्नत से लिए गए हैं, और कुरान जो अल्लाह की किताब है, अल्लाह की वही है, मतलू है, और सुन्नत जो कुरान का बयान है, और सुन्नत से मुराद यहाँ सुन्नत सहीहा है। जो ज़ईफ़ है, जो साबित नहीं है, वो यहाँ मज़कूर नहीं है। वो जब तक के साबित ना हो उसको नहीं माना जा सकता। ये इसके मसादिर हैं। इसमें तालिब इल्म से क्या मतलूब है? चार चीज़ें मतलूब हैं इस किताब की, क्योंकि पढ़ने पढ़ाने का मकसद चार बातें हैं, चार अजीम मकासिद हैं। पहला मकसद है फ़क्रहा बेअदिल्लतिहा, तो तुम इनको, इन 20 उसूलों को पढ़ो उनकी दलीलों के साथ। ये पहला, सिर्फ उसूल पढ़ लें काफ़ी नहीं, उसूलों को उनकी दलीलों के साथ पढ़ें, क्योंकि दलीलें असल हैं, और जो उसूल निकाला गया है वो गोया आयत या हदीस से निकाला हुआ फायदा है, और उसकी शर्ह, उसका बयान है। तो 20 उसूल दलाइल के साथ पढ़ें, बगैर दलील के ना पढ़ें। बगैर दलील के पढ़ना या सिर्फ उसूल जान लेना, ये आवाम के लिए। फकीह वो होता है जो मसले को दलील से जानता है। अवामुन्नास और उलमा के दरमियान ये फासिल है। वुजू सारे मुसलमानों को आता है, लेकिन आम आदमी वुजू सीखा है, वुजू की आयत, वुजू की हदीस उसको नहीं मालूम। लेकिन फकीह आलिम वो है जो वुजू को जानता है, उसकी दलील के साथ किस आयत में अल्लाह ने वुजू सिखाया है, कौन सी हदीस है इसकी, वो जो पढ़े वो दलील के साथ पढ़े। दलील से उसको मालूम होगा कि ये उसूल यहां से लिया गया है, उसूल का मसले का मस्दर मालूम होगा, मस्दर की दलील मालूम होगी, और दलील जो अल्लाह की वही है, अल्लाह की तरफ से है, उसका इल्म मिलेगा, जिसका इल्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया है। तो दलील के साथ पढ़े। दूसरा काम है वहफ़ा, और उनको याद, उसूल भी दलील भी, इनको याद करें। सिर्फ पढ़ करके छोड़ देने से पूरा फायदा नहीं मिलेगा। जब इन उसूलों को और दलीलों को याद करेंगे तो याद करने वाला और याद न करने वाला दोनों में बड़ा फर्क होता है। साहिब रहबिया जो इल्मुल फराइज़ में मतन है, उसके मौलवी याद करो, क्योंकि याद करने वाला इमाम बनता है। याद करने वाला अगर वो याद करता रहेगा तो कभी ना कभी वो इमाम बनेगा। जिस फन में उसने याद किया है उसमें वो मर्जा बनेगा, जिसकी तरफ लोग रुजू करेंगे, जिससे लोग सीखेंगे। ये फायदा है। और याद ना रखने वाला वो मालूमात सुना है, कुछ ताज़ा है तो ठीक है, और जितनी मालूमात जितनी पुरानी हो गई उतनी वो जहन से निकल जाती है, और कभी आदमी शुबहात का शिकार हो जाता है। ऐसे है कि वैसे है, वो न जानने वाले से भी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। अगर वो बताए तो हो सकता है कि उल्टा बता दे। तो याद करना ये दूसरा काम। तीसरा काम है वा अमल बिहा, हिफ्ज़ भरा हिफ्ज़ नहीं, बल्कि उन पर अमल करो, यही असल मकसूद है। सारा इल्म अमल के लिए, चाहे दिल का अमल, चाहे जबान का अमल, चाहे आज़ा का अमल। चौथा काम है वालिमा, और इनको सिखाओ, दूसरों को पहुंचाओ, क्योंकि जिसको इल्म दिया है उसके ऊपर जिम्मेदारी क्या होती है। कम से कम अपने घर में सिखाए, अपने साथियों को बताए, जहां है जिस
इलाके में है, जिस सरजमीन में है, जिन लोगों के दरमियान है, उनको सिखाए जितना हो सके। कोई अपनी जिंदगी इसके पीछे वक्फ कर देता है और कोई कुछ सिखाता है, लेकिन आदमी सीख करके किसी को भी न सिखाया, ये बहुत अफसोस की चीज है। और याद रखें, सिखाने से अज्र और सवाब में मजीद इजाफा होता है, और सिखाने से, दूसरों को सिखाने से अपना इल्म इस सरजमीन पर मौजूद रहता है, जिंदा रहता है। सहाबे किराम अपनी हदीसें सुना करके गए, सिखा करके गए, बाप अपने बेटे को सिखा करके दुनिया से जाए, बाप चला गया, मगर उसका इल्म उसके साथ कब्र में दफन नहीं हुआ, उसका बेटा उसकी औलाद ने सीख लिया, जब तक वो जिंदा है उसका अमल कर दिया, अभी उसका चल रहा है, अगर उन्होंने भी सिखा दिया तो इल्म में आगे चलता है, तो अजर सवाब भी बढ़ता है, इल्म भी सरजमीन पर महफूज रहता है और सीखने का हक भी अदा होता है कमोबेश, और इससे दूसरों का भला होता है। तो ये चार काम हैं, सिर्फ पढ़ाई जो है जानकारी के लिए नहीं, बल्कि दलील के साथ पढ़ें, याद करें, अमल करें और उनको सिखाएं, और सिखाने से इल्म पुख्ता हो जाता है। कोई चीज़ सीखने वाला जब उसको दूसरों को सिखाता रहता है, अल्लाह ताला उसके इल्म पुख्ता करता है, और लंबी मुद्दत तक सिखाने से उसका इल्म ऐसा पुख्ता हो जाता है कि अब उसको याद करने की ज़रूरत नहीं। उलमा के यहाँ उनके इल्म की दो किस्में होती हैं, एक इल्म वो है जिसमें वो हमेशा मशगूल रहते हैं और लोगों को सिखाते हैं, वो इल्म बिल्कुल पुख्ता हो जाता है, कभी भी पूछा जाए तो जवाब देते हैं, और दूसरी किस्म वो होती है जिनके बारे में आप उसे नहीं सिखाते, जिनके बारे में सवालात नहीं आते, जिनके बारे में वो नहीं बताते, धीरे धीरे वो कमज़ोर होता जाता है कि जब कभी उनसे पूछा जाता है तो उनको उसमें दोबारा सीखने की ज़रूरत होती है, या मुराजा करने की, किताबें उठा करके पढ़ने की ज़रूरत होती है। तो इस पर ख़ास तौर से तवज्जो दें। فتستقيم عليه سفيان بن عبد الله الثقفي قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك وفي لفظ غيرك قال قل آمنت بالله فاستقيم رواه مسلم رقم الحديث 38 پہلا اصول یہ کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ پھر تم اس پر اللہ پر ایمان لانا یہ عمل ہے اور صحیح ایمان وہ ہے جس میں دل تصدیق کرتا ہے دل بھی اللہ کو مانتا ہے زبان بھی مانتی ہے زبان گواہی دیتی ہے اور اعضاء سے عمل کیا جاتا ہے تو یہ دل کا بھی عمل ہے زبان کا بھی عمل ہے اعضاء کا بھی عمل ہے تم ایمان لاؤ پھر تم اس پر استقامت اختیار کرو رہو اس کی دلیل صحیح مسلم میں سفیان بن عبداللہ ثقفی کی حدیث ہے انہوں نے کہا قل یا رسول اللہ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا بعدک آپ مجھے اسلام کے بارے میں ایسی بات بتائیے کہ اس کے بارے میں میں آپ کے بارے کسی سے نہیں پوچھوں سوال اور شرائط کے ساتھ آپ اسلام کے بارے میں بتائیے اور ایسی بات بتائیے اور اس طرح بتائیے کہ اس کے بارے میں کسی دوسرے سے پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے ایک معلم کے لیے گویا ایک امتحان کا وقت ہے لفظ میں ہے دوسرے سے پوچھنا نہ پڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ماہر معلم تھے اللہ نے ان کو معلم بنایا تھا کہا کہ قل آمنت باللہ فاستقیم کہو میں اللہ پر ایمان لایا پھر تم استقامت اختیار کرو میں اللہ پر ایمان لایا پھر استقامت اختیار کرو یہ اتنے سکھایا اور صحابی نے حدیث یاد کر لی یاد رکھا دوسروں کو سنایا امت تک پہنچا صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع بات بتایا آمنت
तो बिल्ला फस्तखिर, तो मैं अल्लाह पर ईमान लाया, ईमान में ईमान के सारी चीज़ें शामिल, इस्तेकामत ईमान लाओ और ईमान पर मरते दम तक कायम रहो, और ईमान पर इस्तेकामत, सही इस्तेकामत यह है कि पूरे इस्लाम पर जामे बात कह दी, उसकी ज़्यादा तफसील में नहीं जा सकता क्योंकि उतना वक्त नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसर हदीस जामे हदीस सुना दी, सुनो ने याद कर लिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा चीज़ें बताते तो याद नहीं कर सकते, नतीजा ये होता कि उन्होंने जो कहा कि दूसरे से पूछना पड़े तो खुद ही पूछना पड़ता। इसमें तालीमी तरीका, अगर अपने तलबा को सिखाना है तो उनको थोड़ा सा एक मसला डेली अगर एक मसला सिखाएंगे, एक बात बताएंगे तो 30 दिन में 30 बातें सिखाए देंगे और याद करा देंगे। लेकिन 30 दिन की पढ़ाई एक दिन में तो एक दिन का भी नहीं बचेगा, वो पूरा चला जाएगा। इस हदीस में नबी सल्लम ने कहा कि कहो मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर इस्तेकामत इख्तियार करो। और नबी सल्लम ने एक आदमी को कहा कि कहो मैं अल्लाह पर ईमान लाया तो ये सारी उम्मत के लिए हो, और एक आदमी को कहा कि इस्तेकामत इख्तियार करो तो ये सारे ईमान वालों के लिए, सारी उम्मत के लिए। और अल्लाह पर ईमान और अल्लाह ईमान बिल्लाह पर इस्तेकामत, साबित कदम रहने की सूरत में ही ईमान का फायदा मिले, क्योंकि अगर कोई सारी जिंदगी अल्लाह पर ईमान रखा और आखिर वक्त में उसने इस्लाम को तर्क कर दिया, इस्लाम छोड़ दिया, काफिर बन गया, मुर्तद हो गया, तो उसका अंजाम। लेकिन अगर कोई ईमान लाने में ताखिर किया, मौत से पहले ईमान लाया और उसी वक्त उसकी मौत हो गई, तो थोड़ी चंद मिनट चंद घंटे वो ईमान पर इस्तेकामत इख्तियार किया, अल्लाह के अनुसार पा जाए। साहब का किस्सा है, जंग के वक्त इस्लाम कबूल किया, ईमान लाए, जंग में शहीद हुए, जंग में शरीक हुए और शहीद हो गए, एक वक्त की सलात भी है। नबी सल्लम उनके बारे में कहा कि आमिल कबीरा, उसने थोड़ा किया और अजर ज्यादा पाया। एक तो ईमान लाए सारे गुना माफ, और दूसरे शहादत की मौत, बीच में कोई गुना नहीं, कोई अमल नहीं, कुछ नहीं, खैर ही खैर। तो ईमान पर इस्तेकामत ये शर्त है ईमान से फायदा हासिल करने के लिए। और ये जरूरी नहीं है कि ईमान, अल्लाह पर ईमान लाने वाला वो खुल्लम खुल्ला इस्लाम का इनकार करे, वो काफी आमाल भी हैं जिनको करने वाला इस्लाम से खारिज हो जाता है। कोई अल्लाह पर ईमान लाया मगर उसने गैरुल्लाह को सजदा कर दिया, मुसीबत टूटी, बीमारी का शिकार हुआ, बड़ी बीमारी आ गई और उसने जाके गैरुल्लाह को सजदा कर दिया कि गैरुल्लाह को सजदा कर देंगे तो बीमारी से निजात मिल जाएगी, उसी पर उसकी मौत हो गई। इनकार करने से ही आदमी सिर्फ काफिर नहीं होता, बल्कि अपने कुफरी अमल से भी, शिर्की अमल से भी आदमी इस्लाम से निकल जाता है। कोई इस्लाम लाया लेकिन उसने 5 वक्त की फर्ज सलात का इनकार कर दिया, मैं नहीं मानता, या उसने कह दिया कि इस्लाम में तब्दीली की जरूरत है, कोई भी ऐसा अमल जो कुफ्र अकबर में आता है इस्लाम से खारिज है, तो इस्लाम पर इस्तेकामत के लिए ज़रूरी है कि सही इस्लाम को माने और उसके खिलाफ कोई ऐसा अमल ना करे जिससे आदमी इस्लाम से निकल जाए। इस्तेकामत फ़र्ज है और इस्तेकामत के असबाब और वसाइल कई चीज़ें हैं जिनमें दीन सीखना है। सही दीन सीखेंगे तो सही इल्म मिलेगा और सही इस्तेकामत होगी, और सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ दिया उसके बाद कुछ पता नहीं कुछ भी कर रहे हैं, इस्लाम के नाम से कर रहे हैं, हिंदुस्तान में बहुत मिलेंगे, उनकी
उनका शुमार मुसलमानों में होता है मगर वो इस्लाम नहीं है। ये पहला कायदा है, अल्लाह पर ईमान लाओ और इस पर इस्तेकामत इख्तियार करो, खत्म रहो। और अल्लाह सुबहानहु ताला ने धमकी दी, वहीं यर्तदीद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुवा काफिर फौलाइका असहाबुन नार। जो शख्स भी तुम में से दीन से मुर्तद हो जाएगा और इस हाल में मर जाएगा तो उसका अंजाम ये होगा कि वो जहन्नमी बन जाएगा। وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ। سورة بقرہ آیت نمبر 270। तुम में से जो शख्स भी अपने दीन से मुर्तद हो जाए, फिर जाएगा, मुर्तद माने फिर जाना, फिर इस हाल में मरेगा कि वो काफिर होगा, तो यही वो लोग हैं जिनके अमाल साकित हो गए, जाहिर कितना भी अमल किया उनके अमाल साकित हो गए दुनिया और आखिरत में, यहाँ भी मोतबर नहीं आखिरत में भी उनकी कोई कीमत नहीं है क्योंकि वो मुर्तद होकर मर गए। और यही लोग और ये लोग जहन्नमी हैं अल्लाह ने कहा। हुम फीहा खालिदून, उसमें हमेशा रहने वाले, हमेशा की जहन्नम, नजात नहीं कि गुनाह से पाक हो जाए, उनका गुनाह पाक होने वाला नहीं। ये बहुत खतरनाक चीज़ है, इससे हम इस उसूल की अहमियत को समझ सकते हैं कि ईमान बिल्लाह पर इस्तेकामत का उसूल ये बहुत अहम उसूल है, इसके बगैर ईमान का फायदा नहीं मिलता। और दुनिया में भी इस्लाम में उसकी सज़ा क्या है, सही बुखारी में इब्ने अब्बास की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मन बदल दीन हूँ फ़क्तलू, जो शख्स अपना दीन बदल दे यानी इस्लाम से फिर जाए उसको कत्ल कर दो। अल्लाह अरहमुर रहीम जो काफिरों को जीने का मौका देता है मगर ये ईमान ला करके ईमान से फिरने वाला ऐसा बदबख्त है जिसके लिए अल्लाह ने इस्लाम में सजा रखी है मारने। जो ईमान नहीं लाया उसको आज़ादी है, वो अपनी ज़िंदगी जिए, लेकिन अल्लाह के दीन को मानने के बाद फिरने का अंजाम दुनिया में भी अल्लाह के झूठ नहीं है और आखिरत में भी झूठ नहीं। دوسرا اصول ہے الاصل الثاني ان تؤمن كما امن الصحابه رضي الله عنهم واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس قالوا نؤمن كما امن السفهاء الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون البقره 13 فان امنوا بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا وان تولوا فانما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم البقره 37 و100। دوسرا اصول یہ ہے کہ تم ایمان لاؤ सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ईमान लाए, ईमान में सहाबा के मनहज को लाज़िम करो। ये दूसरा कायदा है जिस कायदे को बहुत से लोग नहीं जानते या गफलत बरतते। तुम ईमान लाओ उस तरह जिस तरह सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ईमान लाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर ईमान लाने वाले जिस तरह ईमान लाए। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने हमारे लिए उनको मनहज बनाया, उनके ईमान को हमारे लिए मीज़ान बनाया है। सूरह बकरा की आयत नंबर 13 में अल्लाह ने फरमाया वही ज़ाकिर लहु आमिनु कमा आमना नास, और जब उनसे कहा जाता है कि तुम लोग ईमान लाओ जिस तरह लोग ईमान लाए, तो वो कहते हैं क्या हम ईमान लाए हैं जिस तरह बेवकूफ़ लोग ईमान लाए। खबरदार, बेशक वो लोग वही लोग बेवकूफ़ हैं लेकिन जानते नहीं। ये आयत मुनाफिकीन के बारे में नाज़िल हुई। यह आयत मुनाफिकीन के बारे में नाजिल हुई है, और जब उन लोगों से यानी मुनाफिकीन से कहा जाता है कि ईमान लाओ जिस तरह लोग ईमान लाए, लोगों से मुराद यहाँ सहाबे किराम, मुखलिस सहाबे किराम, मुखलिस मोमिनी सहाबा हैं, उनके ईमान जैसा ईमान लाने के लिए मुनाफिकीन को कहा जाता था जो ऊपर से ईमान लाए थे, जबान से ईमान लाए थे, दिल से नहीं मानते थे, अंदर से इस्लाम के दुश्मन थे। उनको कहा जाता था जिस तरह लोग यानी मुखलिस मुसलमान जो सहाबा हैं उनकी ईमान की तरह ईमान लाओ, तो उसका जवाब देते हैं कि क्या हम ईमान लाएं जिस तरह बेवकूफ़ लोग ईमान लाए। सहाबे किराम को सच्चे मुसलमानों को बेवकूफ़ कहते थे, सहाबे किराम को
तान व तशनी का निशाना बनाते थे। अल्लाह ने साहबे कराम का दिफा किया, कहा खबरदार बेशक यही लोग बेवकूफ़ हैं, ये मुनाफिकीन जो बोल रहे हैं यही खुद बेवकूफ़ हैं, लेकिन जानते नहीं। जानते तो दूसरों को बेवकूफ़ कहने के बजाय अपने को बेवकूफ़ समझते और अपनी बेवकूफ़ी की इस्लाह करते कि अपने ईमान को सही करते, सच्चा ईमान लाते। तो इस आयत में अल्लाह ताला ने सहाबा के ईमान जैसा ईमान लाने का हुक्म दिया। मुनाफिकीन को क्यों कहा जाता था कि उन जिस तरह से लोग ईमान लाए उस तरह ईमान लाओ, ये अल्लाह की तरफ से था, अल्लाह की तरफ से था, इसलिए उनको बोला जाता था। और जब मुनाफिकीन से कहा गया कि जिस तरह लोग यानी सहाबा ईमान लाए उस तरह ईमान लाओ, तो यही बात सारी दुनिया से कही जाएगी, यही बात क़यामत तक आने वाले लोगों से कही जाएगी, उस तरह ईमान लाओ जिस तरह लोग ईमान लाए। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुरान के नुज़ूल के ज़माने में, इस्लाम नाजिल होने के ज़माने में यही मेयार था, यही मनहज था, लोगों के ईमान जैसा ईमान लाओ यानी सहाबा जैसा ईमान लाओ, तो यही उसूल क़यामत तक रहेगा। देखे कि वो उसका ईमान सहाबा के ईमान जैसा है कि नहीं, उसको चाहिए कि सहाबा की सीरत पढ़े, इससे जाने सहाबा का अमल देखे कैसा ईमान था। ईमान उनका ईमान वैसा था जिस पर वो साबित कदम रख करके दुनिया से गए, उनका ईमान वो था जिसने उनको इस्लाम का दिफा करने के लिए और कलमे इस्लाम बुलंद करने के लिए जान की कुर्बानी भी उन्होंने पेश की, अल्लाह की राह में खर्च भी किया, अल्लाह की इताअत की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की, पूरे इस्लाम को माना, पूरे इस्लाम को माना, सच्चाई के साथ माना, दीन भी सीखा, दीन सिखाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर गए, चले गए, जो सीखे थे वो सबको सिखाते रहे, जहां भी गए वहां से गए। तो ये आयत इस बात की दलील है कि वो उस तरह ईमान लाओ जिस तरह सहाबा ईमान लाए। फिर दूसरी आयत जो है किताब के बारे में, उसमें भी अल्लाह ताला ने इस बात को वाज़ह किया है, फ़इन आमनू बिमिथ्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, अगर ये लोग ईमान लाएं उस जैसे पर जिस पर तुम लोग ईमान लाए हो, फ़क़द इहतदौ, तो हिदायत याब हो जाएंगे। ये सहाबा के ईमान के मिस्र ईमान लाने पर हिदायत की खुशखबरी है, अगर ये लोग ईमान लाएं उस जैसे पर जिस पर तुम लोग ईमान लाए हो। कौन है कुरान के पहले मुखातब? सहाबे किराम। जिस तरह तुम सहाबा ईमान लाए हो, अगर उस तरह ये लोग भी ईमान लाए तो हिदायत पा जाएंगे। इसमें इशारे में सहाबा के हिदायत याफ्ता होने की कि जब तुम्हारे ईमान जैसा ईमान लाएंगे तो हिदायत याफ्ता हो जाएंगे, इसका मतलब कि तुम हिदायत याफ्ता। इसमें हिदायत की खुशखबरी, सहाबा के ईमान जैसा ईमान लाने से हिदायत कन्फर्म है कि अल्लाह की सच्ची हिदायत पर, हिदायत पर है। कि हमको कोई बुरा भला कहे, हमको कोई गुमराह कहे, हमको बेवकूफ़ कहे, हमको कुछ भी कहे, उसे कुछ फर्क नहीं पड़ता। अल्लाह की सनद, अल्लाह की तरफ से गवाही सबसे बड़ी गवाही, अल्लाह की बात सबसे सच्ची बात। वइन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिकाक, और अगर वो एराज करेंगे, नहीं मान लाएंगे जिस तरह तुम ईमान लाए, तो वो इख्तलाफ में पड़े रहेंगे, इख्तलाफ उनका रहेगा बल्कि बढ़ता रहेगा। फसेकफीकहुमुल्लाह, तो अनकरीब अल्लाह आपको उनके मुकाबले में काफ़ी हो जाएगा। नहीं मान लाएंगे, दुश्मन बने रहेंगे, तो अल्लाह ताला उनको देख लेगा, आप लोगों को काफ़ी हो जाएगा, यानी अल्लाह ताला उनका जवाब दे देगा, और वही सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला। और अल्लाह ताला ने अहले किताब में से जो ईमान लाए उनको हिदायत नसीब की, उनको सलामती नसीब की, उनको मर्तबा दिया, लेकिन जो ईमान नहीं लाए उनका अंजाम बुरा हुआ, और ये दुनिया में बुरा हुआ, अभी आखिरत में जो है वो ज़्यादा खतरनाक। तो अल्लाह ताला काफ़ी हो जाएगा, हिदायत याफ्ता लोग जन्नत में जब आराम करेंगे, ऐश करेंगे, तो ये एराज करने वाले जहन्नम में अजाब का शिकार होंगे।
तो दोनों दलीलों से यह बात साबित हो गई कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सहाबा के ईमान को जाना और सहाबा के ईमान को उम्मत के लिए, सारे लोगों के लिए एक कसौटी, एक मेयार बनाया और उनके मिसल ईमान लाने को कहा और उस पर हिदायत की खुशखबरी सुना दी। यह तकाजा करती है कि हम सहाबा के ईमान को ज़रूर जानें, सहाबा की सीरत पढ़ें जो हदीसों के अंदर मजकूर है, कुरान की आयतों में मजकूर है कि उनका ईमान कैसा था। अल्लाह ने बयान किया है सूरह अनफाल के शुरू में भी, कई आयतों में भी है, जब उनके ऊपर अल्लाह की आयतें पढ़ी जाती हैं ज़्यादा तुम ईमाना, उनका ईमान बढ़ जाता है। ये सहाबा की सीरत अल्लाह ने बयान किया है, सहाबा के ईमान को बयान किया है। पढ़ने से कुरान में सहाबा का मनहज मिलेगा, मगर समझने वाले चाहिए। तीसरा उसूल الاصل الثالث الا تعبد الا الله ولا تشرك مع الله غيره وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه الاسراء 23 واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا النساء 36 ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا النساء 16 و100। तीसरा उसूल यह है कि अल्लाह ताबुद इल्लल्लाह, तुम इबादत नहीं करो मगर अल्लाह की, और तुम अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक नहीं करो। अल्लाह के अलावा की इबादत नहीं, इबादत ममनू सिवाय अल्लाह, अल्लाह की इबादत करो बस, दूसरे की इबादत नहीं। और अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक नहीं करो, इसी उसकी ताकीद है कि अगर दूसरे की बात करोगे तो अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक कर दोगे। तुम इबादत नहीं करो मगर अल्लाह की, और अल्लाह के साथ उसके अलावा को शरीक नहीं करो। जो भी अल्लाह के अलावा की बात करेगा वो यकीनी तौर से अल्लाह का शरीक बना देगा, गरचे वो इनकार कर दे मैं अल्लाह का शरीक नहीं बनाता। सजदा इबादत है, जिसने गैरुल्लाह को सजदा किया वो चाहे अपने को कितना भी मोमिन कहे, उसने अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक ठहराया। दुआ इबादत है, जिसने अल्लाह के अलावा किसी से दुआ की, उसने गैरुल्लाह की इबादत की, उसने अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक किया। ज़बह करना इबादत है, जिसने अल्लाह के अलावा किसी के लिए ज़बह किया वो गरचे अपने को मोमिन कहे मगर उसने अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक किया है। आदमी इनकार करे मगर उसके पास उसके अमल से दलील है कि उसने अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक कराया, अमल की दलील है, ज़बान की दलील भले ना। और कितने मुजरिम ऐसे हैं जो अपने जुर्म का इकरार नहीं करते, जुर्म करते हैं जुर्म का इकरार नहीं करते, लेकिन मुजरिम अगर जुर्म का इकरार न करे तो ऐसा नहीं कि मुजरिम नहीं, क्योंकि उसके पास जुर्म की दलील है, उसका जुर्म उसकी दलील है, उसके मुजरिम होने की दलील है, गरचे वो जबान से इनकार कर दे। अल्लाह के साथ दूसरे की इबादत करने वाला, दूसरे को शरीक करने वाला मुजरिम है, वो इनकार करने से नहीं बचेगा, उसका हिसाब अल्लाह के यहाँ रहेगा। अल्लाह ताला ने इसकी दलील दी, वक़दा रब्बुक अल्ला ताबुदु इल्ला इय्याह, तेरे रब ने फैसला किया है कि तुम इबादत नहीं करो मगर उसी की। ये रब का फैसला है, और फैसला हुक्म होता है, फैसला ये हुक्म होता है, ऑर्डर है, फैसला नाफिज होगा। और तुम्हारे रब का फैसला है, रब के माने मालिक, मालिक का फैसला है, हमारा सारी कायनात का मालिक, मालिक का फैसला है, उसके फैसले को छोटे मोटे मालिक और आरजी वक्ती मालिक उसके फैसले को कैंसिल नहीं कर सकते। सबसे बड़े जज का फैसला वो नाफिज होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन है, हमारा मालिक भी है, हमारा काजी भी है, और हमारा माबूद भी है, उसका फैसला है। क्या फैसला है? तुम इबादत नहीं करो मगर उसी की। दो फैसले हैं, इबादत नहीं करो ममानत, बैन है, पाबंदी, इबादत नहीं कर सकते। फिर दूसरा फैसला ये है कि मगर उसकी, यानी अल्लाह, एक अल्लाह की बात, उसके अलावा किसी की भी इबादत ममनू। जिसने अल्लाह की भी इबादत की, दूसरे की इबादत की, उसने अल्लाह के फैसले पर अमल नहीं किया।
सच्चा बनने के लिए जरूरी है कि आदमी झूठ से परहेज करे, वरना हर झूठा भी सच बोलता है, शैतान भी सच बोलता है। सच्चा बनने के लिए जरूरी है कि झूठ से इज्तनाब करें, सच्चे बन करके रहें, वरना हर झूठा भी सच बोलता है। और इसीलिए कहा गया कद यस्तुकुल कदूब, पक्का झूठा भी कभी सच बोलता है। वो इंसान है तो ये नहीं कहेगा कि मैं इंसान नहीं हूं, नहीं कोई इंसान ही कहेगा वो। तो सिर्फ अल्लाह की इबादत करना अल्लाह के फैसले पर अमल नहीं है। अल्लाह की इबादत करना और दूसरों की इबादत न करना ये अल्लाह के फैसले पर अमल है। तो अल्लाह का फैसला ये दोहरा है, इबादत नहीं करो मगर उसी की, अल्लाह की इबादत। और इसके लिए जानना ज़रूरी होगा कि कौन सा काम इबादत में आता है। इबादत का नाम बदल देने से आदमी नहीं बचेगा। जो काम इबादत वाला है वो इबादत अल्लाह के अलावा के लिए जायज़ है। सजदा अल्लाह की इबादत है, दुआ इबादत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुआ हुआ इबादत, दुआ ही इबादत है। दुआ छोटी भी होती है, बड़ी भी होती है, आखिरत की भी होती है, दुनिया की भी होती है, लेकिन दुआ इबादत है। तो इबादत के अंदर ममानत है सिवाय अल्लाह की इबादत के, अल्लाह के अलावा अल्लाह की इबादत की जाएगी, अल्लाह के अलावा की इबादत नहीं। ये अल्लाह का फैसला है। और इबादत जितनी भी शक्ल में, ये कायदा, इस कायदे के तहत इबादत के सारे अमाल आते हैं। अल्लाह का डर भी इबादत है, वो भी इसमें आता है। वो डर जो इबादत वाला डर है, अल्लाह ताला ने दूसरे आदमी का दोनों बातें, तुम लोग अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी चीज़ को शरीक नहीं करो। यहाँ भी ताकि सिर्फ वाबुदुल्लाह नहीं कहा, उसके साथ किसी चीज़ को शरीक नहीं करो। कोई चीज़ इंसान भी हो सकता है, फरिश्ता भी हो सकता है, जिन भी हो सकता है, मक्खी भी हो सकती है, और कुर्सी भी हो सकती है। किसी चीज़ को अल्लाह का शरीक नहीं बनाओ, इसकी इजाज़त नहीं है। अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी चीज़ को शरीक नहीं करो। इसलिए इसका माना है वाहिदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह को एक अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की तौहीद को लाजिम करो। एक को माने दूसरे को नहीं माने तो फिर अल्लाह की इबादत नहीं होती। अल्लाह की इबादत से मतलब अल्लाह की खालिस इबादत। और अल्लाह के साथ किसी चीज़ को शरीक करने की सज़ा भी अल्लाह ने बयान की। कोई ऐसा मसला नहीं है कि चाहे माने चाहे नहीं माने। अल्लाह ने कहा बेशक इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरिका बिही वा यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, बेशक अल्लाह नहीं बख्शेगा इस बात को कि उसके साथ शरीक किया जाए, और बख्शेगा उसको जो उसके अलावा है जिसके लिए चाहेगा। वमन युशरिक बिल्लाह फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन बईदा, और जो अल्लाह के साथ शरीक करेगा वो दूर की गुमराही में, बड़ी गुमराही में मुब्तला होगा। वो ऐसा गुमराह होगा जिसकी गुमराही दूर की गुमराही होगी, बहुत भारी गुमराही होगी। उसका इनकार करने से गुमराही दूर नहीं। अल्लाह के साथ शरीक है तो गुमराह हो गए, अल्लाह के यहाँ फैसला उस पर होगा जो अल्लाह ने बताया। ये बहुत बड़ी बड़ा नुकसान है उसके लिए जो अल्लाह के साथ शिर्क करता है, कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला गफूरुर रहीम है, रहीमीन है, मगर ये जुर्म इतना बड़ा है कि अल्लाह सब माफ़ कर सकता है मगर शिर्क नहीं माफ़ करेगा। और शिर्क चाहे थोड़ा हो चाहे ज़्यादा हो, शिर्क शिर्क है। पॉइजन पॉइजन है, चाहे एक जर्रा हो चाहे एक पहाड़ हो पॉइजन। गंदगी, पेशाब का खतरा भी पेशाब है और बहुत सारा पेशाब भी पेशाब है। ये ऐसा जुर्म है कि गफूर रहीम भी इसको नहीं माफ़ करता, सिवाय एक सूरत की कि आदमी मरने से पहले तौबा करके इस्लाम को सही तरीके से माने।
तभी। और ये जो ईमान का उसूल गुजरा है ईमान की सलामती के लिए और ईमान पर इस्तेकामत के लिए और सहाबा के ईमान जैसा ईमान लाने के लिए ये उसूल आता है। अगर अल्लाह के अलावा की इबादत किए, अल्लाह के साथ दूसरे को शरीक किए तो ईमान पर इस्तेकामत नहीं है, ईमान ख़त्म। और अगर अल्लाह के साथ किसी को शरीक किए तो सहाबा के ईमान जैसा ईमान नहीं रहा, क्योंकि सहाबा ईमान लाए तो शिर्क को उन्होंने अपने यहाँ से ख़त्म कर दिया। फिर किसी के घर में बुत बाकी नहीं रहा, फिर किसी ने अपनी मुसीबत में जितनी बड़ी भी मुसीबत रही हो कभी अल्लाह के अलावा को नहीं पुकारा, कभी अल्लाह के अलावा सजदा नहीं किया, कभी अल्लाह के अलावा के लिए ज़बह नहीं किया, कभी गैरुल्लाह के लिए नज़र नहीं मानी, सब अल्लाह के लिए बना दिया। ईमान मुसलमानों की इबादत के लिए अल्लाह की इबादत शर्त है, गैरुल्लाह की इबादत से सफर। الاصل الرابع ان تخلص عملك لله ولا تبتغي بعملك الا وجه الله وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاه ويؤتوا الزكاه وذلك دين القيم البينه خمسه عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى انا اغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا اشرك فيه من غيري تركت وشرك رواه مسلم رقم الحديث 585 و900000 عن ابي امامه الباهلي قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارايت رجلا غزا يلتمس الاجر وذكر مال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا شيء له فاعادها ثلاث مرات يقول له رسول الله صلى الله عليه وسلم لا شيء له ثم قال ان الله لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه رواه النسائي رقم الحديث 40103 وقال الالباني حسن صحيح چوتھا وصول یہ ہے کہ تم اپنے عمل کو اللہ کے لیے خالص کرو और तुम अपने अमल के ज़रिए नहीं तलब करो मगर अल्लाह का चेहरा। अल्लाह की इबादत करने वालों के लिए उसूल, अल्लाह की इबादत अल्लाह के लिए करेंगे ये शरई अमल का उसूल है, तब अमल मोतबर हो। अल्लाह की अगर अल्लाह की इबादत की मगर अल्लाह के लिए नहीं किए, अल्लाह के चेहरे को खुश करने के लिए नहीं किए तो अमल गलत। अल्लाह की इबादत किए, 500 की सलात अदा किए दिखाने के लिए, अल्लाह की राह में सदका किए सखी कहलाने के लिए, अल्लाह की राह में जान कुर्बान किए पहाड़ अल्लाह की राह में, दूसरे की राह में नहीं। इबादत अल्लाह की मगर इबादत पर नियत अल्लाह की नहीं, दूसरी चीज की, अल्लाह को राजी करने अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने की नियत नहीं, दूसरे मकसद से अल्लाह की इबादत की है। ये अमल अल्लाह के लिए खालिस नहीं हुआ और ये अमल को बर्बाद करने वाली चीज है। अल्लाह की इबादत करने वाला अल्लाह की इबादत करे अल्लाह को खुश करने के लिए, अपने अमल को अल्लाह के लिए खालिस करे। एक भिखारी आए अल्लाह के लिए उसको दे दिया, ये अल्लाह की इबादत है अल्लाह के चेहरे को खुश करने के लिए। एक भिखारी आया अल्लाह के नाम पर मांगा, अल्लाह के नाम पर दिए लेकिन सखी कहलाने के लिए, मालदार कहलाने के लिए, अल्लाह की राह में खर्च करने वाला कहलाने के लिए, नाम के लिए, रियाकारी के लिए, गरचे अल्लाह की राह में मगर अमल बर्बाद। अल्लाह की राह में सदका दिए अल्लाह को भी खुश करने के लिए और लोगों को दिखाने के लिए भी, अल्लाह के लिए अमल खालिस नहीं, वो मिक्स हो गए। अल्लाह के लिए भी बना है दूसरे के लिए भी बना है, ये अल्लाह के लिए खालिस नहीं है। एक नियत होना सिर्फ अल्लाह की, और कोई मांगने वाला आया उसको नहीं देना चाहता मगर वो जा नहीं रहा, कितना भी भगाओ तो नहीं भागता, आखिर में उसको भगाने के लिए 10 रुपए दे दिए तो वो भगाने के लिए, वो
अल्लाह के लिए नहीं है, वो उस मांगने वाले को खुश करने के लिए। कभी कभी ये गलती लोग करते हैं, नहीं भी देना चाहते, अभी पैसा निकाल रहे हैं तो यहाँ पे रुक के अपनी नीयत सही कीजिए कि गर्चे वो नहीं जा रहा है मगर मैं अल्लाह के लिए दूँ, अल्लाह ताला चाहता है कि मैं खर्च करूँ। अपनी नीयत सही करके दीजिए, और भगाने की नीयत से दिए तो इनमल अमल बिनिया, बेशक अमल नीयतों के साथ है, वह इनमा लिकुल इमरी मानो, और बेशक हर आदमी के लिए जो उसने नीयत की उसकी नीयत भगाने की है तो भाग गया। तो इस पर मुतनब्बिर है, अपने अमल को अल्लाह के लिए खालिस करना, खालिस उसी वक्त होगा जबकि अल्लाह की नीयत, अल्लाह वाली नीयत में दूसरी नीयत ज़र्रा बराबर भी शामिल ना हो, और इसके लिए अपनी तरबियत की ज़रूरत होती है। ख़ास तौर से जिसके यहाँ शकों को शुभात हो उसको अपने दिल के बारे में बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और करनी चाहिए, और अमल करके अमल जाए, और तुम अपने अमल के ज़रिए नहीं तलब करो अगर अल्लाह का चेहरा, कोई चीज़ मतलूब नहीं, किसी का चेहरा मकसूद नहीं, अल्लाह का चेहरा मतलूब है, अल्लाह के चेहरे को खुश करना, ये शरई अमल के लिए कायदा है, ताकि शरई अमल अल्लाह के मकबूल हो। अल्लाह के साथ दूसरे की नीयत करे तो खालिस नहीं रहा, और अपने अमल पर अल्लाह के चेहरे के अलावा किसी और को खुश किए अमल मर्दूद हो गया। सूरह बय्यिना की आयत नंबर 5 में अल्लाह ने फरमाया वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हनफा, और लोगों को हुक्म नहीं दिया गया मगर इस बात का कि अल्लाह की इबादत करें उसके लिए दीन को खालिस करते हुए, बातिल से हक की तरफ मायल होते हुए, और सलात कायम करें और ज़कात अदा करें, और ये सीधा दीन है या सीधी मिल्लत का दीन है। यहाँ अल्लाह ताला ने अल्लाह की बात करने के लिए कहा, हुक्म नहीं दिया गया मगर इस बात का कि अल्लाह की बात करें, और इस हुक्म के साथ क्या है, अल्लाह के लिए दीन को खालिस करते हुए। एक सदका देना भी दीन है, दीन एक कामिल दीन है, और दीन का हर अमल दीन है। अल्लाह के लिए दीन को खालिस करते हुए दूसरी चीज मिलाने पर अल्लाह के हुक्म पर अमल नहीं किया। जो भी दीन है, दीन में से है, शरई चीज है, उसको अल्लाह के लिए खालिस करो। दूसरे की मदद करना, दुनिया में मदद करने वाले बहुत हैं, दूसरे की मदद करना दीन ने भी सिखाया, दुनिया भी सिखाती है, इंसानियत भी सिखाती है, अल्लाह का दीन भी हुक्म देता है। अल्लाह के दीन पर अमल करने के लिए अल्लाह के लिए खालिस करके दिए तो ये अल्लाह की इबादत हुई, अल्लाह के लिए दीन खालिस हुआ। दीन की कोई नीयत नहीं, इंसानियत, इंसानियत आजकल बहुत नाम चलता है इंसानियत, दीन की नीयत नहीं है, अल्लाह की इबादत की नीयत नहीं है तो इंसानियत के नाम पर इंसानियत अल्लाह नहीं है। इंसानियत जरूरत है, इस्लाम ने सिखाया है, तो इस्लाम अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हुए दो। तो अल्लाह की इबादत, अल्लाह के लिए दीन को खालिस करते हुए ये दीन है, इसमें अमल अल्लाह के हुक्म पर अमल होगा। और इबादत फिर अल्लाह ने मिसाल भी दी, सलात कायम करना ये अल्लाह की इबादत, सलात कायम करो, अल्लाह की इबादत करो, इसको अल्लाह के लिए खालिस करो, सलात दीन है, सलात कायम। अगर अल्लाह के लिए खालिस किए तो अल्लाह के हुक्म पर अमल किए। ज़कात देना ये अल्लाह की इबादत, अल्लाह के दीन में से है, अल्लाह का दीन है, और इसकी अदायगी, ज़कात की अदायगी अल्लाह की इबादत है, अगर इसको अल्लाह के वास्ते दिए तो ये दीन पर अमल है और ये अल्लाह के लिए खालिस है, अमल सही होगा। दूसरी नीयत शामिल किए तो अंजाम बुरा। मजीद दलील सही मुस्लिम में अबू हुरैरा से रवायत है, कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, हदीस होते हैं इसका मरतबा आम हदीसों से ऊंचा होता है क्योंकि अल्लाह का मुकद्दस नाम है, और जो बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं वो अल्लाह का नाम लेके कह रहे हैं, अल्लाह के हवाले से कह रहे हैं, इसका मरतबा ऊँचा, लिहाजा इसकी हुरमत, इसकी आजमत, इसका मरतबा हमारे दिल में ज़्यादा होना चाहिए।
अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया अना अगना शुरका यानी शिर्क, मैं शुरका में शिर्क से सबसे ज्यादा बेनियाज हूँ। जिनको अल्लाह के का शरीक बनाया जाता है उनमें सबसे ज्यादा बेनियाज हूँ शिर्क से। जिसने कोई ऐसा अमल किया जिसमें मेरे साथ दूसरे को, मेरे अलावा को शरीक किया, तो मैं उसको और उसके शिर्क को छोड़ देता हूँ। अल्लाह के अलावा जिनकी इबादत की जाती है वो सब शुरका हैं, अल्लाह ने उनको शरीक नहीं बनाया, लेकिन लोगों ने उनको अल्लाह का शरीक बना दिया। तो अल्लाह के अलावा जिनकी भी इबादत की जाती है, जिनको भी शरीक बनाया जाता है, वो जितना मुशरिक शिर्क करने वाले के शिर्क से बेनियाज है, अल्लाह उनसे कहीं आगे बेनियाज है। सूरज की पूजा होती है, सूरज की इबादत की जाती है, सूरज को इबादत करने वालों की बात से कुछ मतलब है? कोई मतलब नहीं। सूरज जानता भी नहीं कि लोग मेरी इबादत करते हैं, शिर्क से बेनियाज है वो। एक सूरज जितना मुशरिक के शिर्क से बेनियाज है, सूरज की पूजा करने वालों की इबादत से बेनियाज है, अल्लाह उससे भी ज्यादा मुशरिक के शिर्क से बेनियाज है। लोहे की पूजा होती है, लोहे को किसी के पास से क्या मतलब है? बस जानवरों की इबादत की जाती है, जिस जानवर की इबादत की जाती है उसको बात करने वाले के पास से क्या लेना देना? वो जानवर अपनी जिंदगी जीता है, मर जाता है। तो वो जानवर जितना इबादत करने वाले की बात से बेनियाज है, उससे कहीं ज्यादा अल्लाह बेनियाज है। इसमें शिर्क करने वालों की मजम्मत है और शिर्क की फजीहत है कि अल्लाह को मुशरिक के शिर्क से कुछ लेना देना ही नहीं, उसको कोई परवाह नहीं है, उसके यहां शिर्क की कोई कीमत नहीं है। दुनिया में कोई भी मखलूक किसी मुशरिक के शिर्क से जितना बेनियाज हो सकती है, उससे बहुत ज्यादा अल्लाह बेनियाज है, कोई लेना देना नहीं। फिर किस क्यों ये इबादत? फिर अल्लाह के साथ शिर्क क्यों? कोई कीमत नहीं। फिर अल्लाह ताला मजीद कहता है, जिसने कोई ऐसा अमल किया, अमल छोटा बड़ा, बदनी अमल, माली अमल, खुफिया अमल, अलानी अमल, कोई अमल किया जिसमें मेरे साथ दूसरे को शरीक कर दिया, अल्लाह भी और अल्लाह के अलावा भी, सदका दिया, अल्लाह के भी को भी राजी करना चाहा और लोगों को भी खुश करना चाहा, तरक तो वह शिर्क, मैं उसको और उसके शिर्क को छोड़ देता हूं। इसकी दो तफसीर की गई, उसको यानी जो अल्लाह के लिए किया है वो भी छोड़ देता हूं मद्दूद, और जो गैरुल्लाह के लिए किया है शिर्क है उसको भी छोड़ देता हूं। जो अल्लाह के लिए किया वो भी मर्दूद, जो गैरुल्लाह के लिए किया वो तो मर्दूद है, कुछ भी नहीं, मिक्स वाला नहीं चलेगा। और दूसरी तफसीर यह है कि उसको छोड़ देता हूं, यानी जो ये शिर्क करने वाला है उसको छोड़ देता हूं, और उसने जो शिर्क किया है शिर्क अमल उसको भी छोड़ देता हूं। ये भी मर्दूद है, वो भी उसका अमल भी मर्दूद है। ये दो तफसीर है, दोनों की मजम्मत है, शिर्की अमल की भी और शिर्की अमल करने वाले की भी। तो जो चाहता है कि अल्लाह ताला उसको तर्क न करे, उसको न छोड़े, उसको मर्दूद न करार दे, वो अपना अमल खालिस करे अल्लाह के लिए। हमारे एक उस्ताद दुत्तूर गालिब बिन अली आवाजी ने मिसाल दी थी तौहीद पढ़ाते वक्त, जामे इस्लामी मदीने के उस्ताद थे, हम लोगों के दौरे तदरीबी में पढ़ाए, मुतखसिस थे, उनकी बड़ी किताब मुआसिरा का, अगर कोई किसी को बकरा दे तो जिसको बकरा मिल रहा है वो कहे बकरा देने वाले को, बोले आपका भी शुक्रिया और इस बकरे का भी शुक्रिया, तो कितना खुश होगा? कुछ भी खुश नहीं होगा, हालांकि उसका भी शुक्रिया अदा किया, कहेगा कि मुझको तो बकरा बना दिया, बकरे के दर्जे में रख दिया, तुम्हारा भी शुक्रिया, तुम्हारे बकरे का भी शुक्रिया। नहीं राजी होगा, हालांकि उसका शुक्रिया अदा किया है,
फिर अल्लाह सुभानहु व तआला जो सारी चीज़ें देता है, सब कुछ उसका है, उसके बगैर कुछ नहीं, वो कैसे रहते। और अगर बकरे वाले ने बकरा दिया और बकरा लेने वाले ने बकरा देने वाले को छोड़ करके किसी और को कहा कि आपका शुक्रिया, तो उसको मालूम हो जाएगा कि बकरा देने वाला कितना खुश है, कितना राजी है, आइंदा बकरे की उम्मीद ना करे, हो सकता है कि वो बकरा भी वापस लेके चला जाए, जाओ उसका शुक्रिया अदा करो। अब अन अबी उमामा अल बाहली, अबू उमामा बाहली रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, कहा जा अर्जुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किस्सा है, एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कहा अरई तरजुनन गजा यल्तमिसुल अजर व दिकर, आप बताइए उस आदमी के बारे में जिसने गजवा किया, जिहाद किया दुनिया, यल्तमिसुल अजर व दिकर, तलब करते हुए अजर, अल्लाह का सवाब, अल्लाह को राजी करेंगे, और जिक्र यानी शोहरत, अल्लाह का सवाब भी चाहिए और दुनिया में शोहरत भी चाहिए, दो भी, माला उसके लिए क्या है, क्या मिलेगा, बहुत अहम सवाल था और ये सवाल सारे इंसानों की जरूरत है, क्या है उसके लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया उसके लिए कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं उसके लिए, कोई अजर नहीं, क्योंकि मिक्स किया है, खालिस नहीं। फ़आदा थलासा मर्रात, उसने अपना सवाल दोहराया, अपना मसला दोहराया तीन मर्तबा, जवाब मिल गया फिर पूछा दोबारा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकूल लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लम उससे बोलते हैं उसके लिए कुछ भी नहीं है, दोबारा पूछा यही जवाब, तीसरी मर्तबा पूछा यही जवाब, ने सोचा होगा शायद कोई दूसरा जवाब भी मिल जाए, मगर हर बार यही जवाब, उसके लिए कुछ भी नहीं है, जर्रा भी नहीं, हालांकि जिहाद कर रहा है, जिहाद अल्लाह की राह में कर रहा है, अल्लाह की राह में जिहाद कर रहा है, इस्लाम का फरीजा है, चाहे फर्ज किफाया चाहे फर्ज है, फरीजा अदा कर रहा है, मगर दुनिया इसका उसके लिए कुछ भी नहीं, तीन बार यही जवाब। थुम कहा, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तफसील बयान कर दी ताकि उसके उसको तफसील मालूम हो जाए क्यों यही जवाब है, कहा इन्नल्लाह ला यक़बलु मिनल अमल इल्ला मा काना लहू खालिसा वब्तुगी बिही वजह, कायदा बयान किया, बेशक अल्लाह कबूल नहीं करता अमल में से मगर वो जो उसके लिए खालिस हो, प्योर हो, और उसके जरिए उसका चेहरा तलाश किया गया हो। अल्लाह कबूल नहीं करता, रद्द कर देता है अमल में से, मगर अमल में से वो जो अल्लाह के लिए खालिस, ये कहाँ खालिस है, अल्लाह के लिए भी है और शोहरत के लिए, लोगों के चेहरे के लिए भी है, इसलिए जवाब यही है ला शैला। नबी सल्लम ने जवाब दे दिया, दुनिया के लोगों को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है, नबी सल्लम का ये जवाब सारी दुनिया के लिए, जिसने अल्लाह की नीयत के साथ दूसरी नीयत मिला दी, अल्लाह के लिए भी दिया और भिखारी को मांगने वाले को अल्लाह के लिए भी दिया और भगाने के लिए भी दिया, ला शैला, बेशक अल्लाह कबूल नहीं करता अमल में से मगर वो जो उसके लिए खालिस हो और उसके जरिए उसका चेहरा तलाश किया गया, अल्लाह का चेहरा मकसूद हो, अल्लाह के चेहरे को खुश करना ये मकसूद हो, किसी और का कोई तसव्वुर नहीं। तो इस कायदे का खुलासा ये है कि अल्लाह की इबादत करने वाला अपने अमल को अल्लाह के लिए खालिस करे, दूसरी चीज़ मिक्स ना करे, और अल्लाह के चेहरे को खुश करने के लिए करे, दूसरे के चेहरे को नहीं, कोई भी हो, माँ बाप हो, साज़ा हो, बड़े हों, फुला हों, कोई भी। अल असलुल खामिस अन तअल्लमल इल्म क़बल अन तअमल लिअल्ला यज़ीअ अमलुक अन अबी हुरैरा अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखल अल मस्जिद फदखल रजुलुन फसल्ला ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد النبي صلى الله عليه وسلم عليه السلام فقال ارجع فصل فإنك لم تصل فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فصل فإنك لم تصل ثلاثا فقال والذي بعثك بالحق فما أحسن غيره فعلمني قال إذا قمت إلى الصلاة فكبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن
ثم ركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم فعل ذلك في صلاتك كلها متفق عليه والذي البخاري من حديث البخاري 93 و700 ورقم حدیث مسلم 97 و300. پانچواں اصول یہ ہے کہ تم عمل کرنے سے پہلے علم حاصل کرو, جو عمل کرنا ہے اس کا علم حاصل کرو تاکہ تمہارا عمل ضائع نہ ہو. تم علم حاصل کرو قبل اس کے کہ تم عمل کرو, پہلے علم بعد میں عمل, تاکہ تمہارا عمل ضائع نہ ہو, ورنہ کبھی بعد میں پتہ چلے گا کہ الٹا کر دیا, عمل برباد ہو جائے گا. یہاں اس کی دلیل ایک قصہ ہے, علم کے بغیر عمل کرنے سے کبھی عمل برباد ہو جاتا ہے, اور بتانے والا مل گیا تو بتا دیا, نہیں بتانے والا ملا تو آدمی اسی کو صحیح سمجھتے ہوئے کرتا ہوا مر گیا, اللہ کے یہاں زیرو ہے, کچھ بھی نہیں. اب بولے رہے سے داخل ہوئے تو ایک آدمی بھی داخل ہوئے اور انہوں نے صلات ادا کی, پھر وہ آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس تھی ادھر, وہ دوسری طرف صلات پڑھ کر کے آئے, مجلس میں آ کر کے سلام کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, پھر کہا ارجع صلی فإن لم تصل واپس جاؤ, صلات پڑھو کیونکہ تم نے صلات نہیں ادا کی. یہ کہا کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صلات دیکھ رہے تھے. کہا صلات پڑھو, لوٹو صلات پڑھو کیونکہ تم نے صلات نہیں ادا کی, یعنی تمہاری صلات برباد ہے, تمہاری صلات نہیں ہوئی. اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ تم نے صلات نہیں پڑھی, پڑھے تھے وہ لیکن صلات نہیں ہوئی, گویا کہ صلات نہیں پڑھے, نہیں پڑھتے پڑھنے کے بعد اور بغیر پڑھے ہوئے دو بھی برابر. فصلہ چلے گئے, صحابی تھے نہیں, شاید غلطی ہو گئی, جا کے صحیح پڑھوں گا اور اچھی پڑھوں گا, صلات پڑھے دوبارہ, پھر آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا واپس لوٹو تم صلات پڑھو کیونکہ تم نے صلات نہیں پڑھی, پھر چلے گئے. پہلی مرتبہ نہیں پوچھے کیا غلطی ہوئی, دوسری بار بھی نہیں پوچھے کیا غلطی ہوئی, تین مرتبہ میں تھک گئے, ان کو احساس ہو گیا کہ کوئی ایسی غلطی ہو رہی ہے جو میں نہیں جان پا رہا. فقال انہوں نے کہا والذی بعثک بالحق فما احسن, قسم ہے اس کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں اس کے علاوہ کو اچھا نہیں کر سکتا, یعنی اب اس سے اچھی صلات نہیں پڑھ سکتا. اس کا مطلب یہ کہ وہ دوسری مرتبہ پھر تیسری مرتبہ بہت اچھی صلات پڑھنے کی کوشش کی, مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بار وہی ایک ہی بات کہی, واپس لوٹو صلات پڑھو کیونکہ تم نے صلات نہیں پڑھی. فعلمنی, لہذا مجھے سکھائیے, مجھے سکھائیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا, کبھی طالب کو چھوڑ دیا جاتا ہے, خود سے صحیح کر لیا تو ٹھیک ہے, یا پوچھے گا تو بتائیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے پر بھی عمل کیا, نہیں بتایا کیوں, اتنا کہا نماز نہیں ہوئی تمہاری, صلات نہیں ہوئی کیا پڑھو, لیکن تفصیل نہیں بتائی, پوچھتے تو بتا دیتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تب سکھایا, کہا اذا قمت الى الصلاه, جب تم صلات کی طرف اٹھو, فکبر تو تکبیر اللہ اکبر, ثم قرأ تيسر معك من القرآن, پھر قرآن میں سے جو تمہارے ساتھ آسان ہو اس کو پڑھو, سورہ فاتحہ کے علاوہ جو آسان ہو پڑھو. ثم ركع حتى تطمئن راكعا, پھر رکوع کرو یہاں تک کہ تم رکوع کی حالت میں مطمئن ہو جاؤ, فاسٹ میں رکوع میں گئے اور رکوع میں مطمئن ٹھہرے. ثم ارفع, پھر اٹھاؤ یعنی سر اٹھاؤ, حتى تعتدل, یہاں تک کہ تم سیدھے تم معتدل ہو جاؤ, برابر ہو جاؤ کھڑے ہونے کی حالت میں, اطمینان, کھڑے ہو کر کے ٹھہرو, ایسا نہیں کہ پیٹھ یا کمر سیدھی نہیں ہوئی اور دوبارہ اور سجدے میں چلے گئے, اتنا کھڑے ہونا کہ سیدھے ہو جائے, جو جتنے میں سیدھا ہوتا ہے, کوئی بوڑھا ہے کمر جھکی ہوئی ہے وہ اس کا سیدھا ٹیڑھا ہی ہے تو وہ اس کی طاقت بھر ہے. سر اٹھاؤ یہاں تک کہ تم کھڑے ہونے کی حالت میں برابر ہو جاؤ, برابر برابر
पर होना लाजिम। थुम्मा इस्जुद हत्ता तत्मईन साजिदा, फिर सजदा करो यहाँ तक के सजदे की हालत में मुतमईन हो जाओ, सजदे में कुछ ना कुछ ठहरो, सर रखने के साथ ही उठा दिया है इत्मीनान नहीं नहीं। थुम्मा रफ़ा हत्ता तत्मईन जालिसा, फिर उठाओ यानी सर उठाओ यहाँ तक के बैठने की हालत में मुतमईन हो जाओ, दोनों सजदों के दरमियान बैठने की हालत में मुतमईन, इत्मीनान से बैठ जाओ ठहरो, बैठने से पहले दूसरा सजदा लें। थुम्मा सुजूद हत्ता तत्मईन साजिदा, फिर सजदा करो यानी दूसरा, यहाँ तक कि तुम सजदे की हालत में जाओ दूसरे सजदे में भी इत्मीनान, एक में से इत्मीनान काफ़ी नहीं, दोनों सजदों में इत्मीनान, दोनों सजदों में ठहरना। ثم فعل ذلك في صلاتك كلها, फिर तुम अपनी सारी सलात में इसको करो, इत्मीनान इत्मीनान, जिधर भी जितनी रकात भी पढ़ो जितना भी करो उसमें ठहरो, इत्मीनान को लाजिम पकड़ो। ये किस्सा है, सहाबी है, सहाबी का क्या पूछना, मर्तबे वाले हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, अल्लाह के लिए मुखलिस भी हैं, लेकिन सही सीखे नहीं, और जो सलात अदा कर रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख करके बोल रहे हैं सलातें, जैसा पढ़ना था वैसे नहीं पढ़े, तो सीखे नहीं थी इसलिए बोले कि अलिमनी, अगर सीखे होते तो ज़रूरत नहीं थी, देख करके सीख लिए। आजकल आम लोग अजान देना जानते हैं, किससे सीखते हैं, मुअज्जिन को सुनकर, मुअज्जिन को सुनकर के अजान सीखते हैं, उस्ताद से मतलब नहीं है। हिंदुस्तान में मौजिनों की अजान माशाल्लाह है कि अरब वाले हंसते हैं, तो वो भी वैसे मौजिन को सुन करके अजान सीखते हैं, तो वैसे ही अजान वो भी देते हैं, ऐसे ही सलात भी सीख लिए देख करके, क्या बारीकी है वो तो नहीं मालूम होती कि मुसल्ली कितना ठहरा, उसने देखा कि रुकू में गया गरचे इत्मीनान से उठा, मगर रुकू में जाना सीख लिया, रुकू से उठना सीख लिया, बारीकी क्या वो नहीं समझ पाए, और वही गलती थी। तो पहले इल्म बाद में अमल, और हमको अमल की क्या करना है, वही अमल करना है जो अल्लाह ने नाजिल किया है, वो गैबी चीज है उसको सीखना पड़ेगा, सीख करके अमल करें, ये एक शरई उसूल है, वरना इस उसूल की मुखालफत की सूरत में जैसे सहाबी की सलात बर्बाद, तो किसी की भी इबादत बर्बाद होगी, और ये सलात के साथ खास नहीं है, सारे मसाइल में, अभी और भी आगे मिसाल आएंगे। अल्लाह की इबादत और इखलास के साथ ये इतना काफ़ी नहीं है, अमल सीखना पड़ेगा, फिर अमल करेंगे तो अमल महफूज होगा, तीन मरतबा तो सलात नहीं पढ़नी पड़ेगी, एक ही बार सही होगी। और अगर जमात में है तो इमाम भी ऐसा लें जो सलात सीख कर आया है, सस्ता इमाम देख करके ना रखें, सस्ता इमाम सबको समंदर में डूब देगा, ना उसका सजदा बराबर ना पीछे वालों का, तो इमाम से इमाम की सलात पहले जान लें, और सीखा है कहाँ से सीखा है, अपने मस्जिद के इमाम को देख करके सीखा है या किसी उस्ताद के पास बैठकर सीखा है, ये बस तंबीह के लिए है, वरना आप हिंदुस्तान में जायजा लेंगे, हो सकता है कि आप सलात छोड़ के चले जाएं या सलात पूरी कर लें, कहेंगे दोबारा मैं पढ़ लेता हूँ, बहुत मिलेंगे, और खासतौर से तरावी में। कितने बजे ब्रेक है, हाँ, अल असलु सादिस अन तुती अल्लाह व रसूलहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी अमलिक, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون الأنفال 20-21। छठा उसूल, छठा कायदा है कि तुम अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो अपने अमल में, ये एक आम कायदा है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तुम अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो अपने अमल में, अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है, अल्लाह उसके रसूल की तालीम है, अल्लाह उसके रसूल ने सिखाया है, अल्लाह को पसंद है, अल्लाह का के यहाँ उसकी ये फजीलत है, उसका ये जो सवाब है, अल्लाह उसके रसूल की इताअत ना फरमाने में, ये एक आम कायदा है, अल्लाह ने इसका हुक्म दिया, और ये हुक्म कुरान में कई बार आया, ऐ ईमान वालों तुम लोग अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो,
इसमें ईमान वालों को खिताब है, जितने भी ईमान लाए, अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो। अल्लाह उसके रसूल की इताअत के लिए जानना पड़ेगा कि अल्लाह उसके रसूल क्या फरमाते हैं, अल्लाह उसके रसूल ने क्या सिखाया है। अल्लाह उसके रसूल की इताअत किसमें है ये सीखना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। वला तवल्लौ अनहु वअंतुम तस्मऊन, और तुम एराज नहीं करो उसे इस हाल में कि तुम सुनते। अल्लाह उसके रसूल की इताअत को जानने के लिए ज़रूरी है कि आप हासिल करें, पूरी फिक्र पढ़ लिया बिला दिली, मसाइल मालूम हो गए, अब मुअल्लिफ ने किताब लिखने वाले के ऊपर आपको एतमाद है, उन्होंने कुरान हदीस ही लिखा है, लेकिन वो कौन सी आयत है, कौन सी हदीस है जिसमें अल्लाह उसके रसूल की तालीम है, वो तो नहीं मालूम पड़ता। आलिम बिला दलील, आलिम बिला दलील बन जाएगा, उसको फकीर नहीं बोलते, उसको आलिम नहीं बोलते। जैसे मैंने शुरू में मिसाल दिया कि वजू तो सब जानते हैं, लेकिन वजू की दलील जानने वाला वो फकीर है, सिर्फ वजू सीख लेने वाला वो फकीर है, लेकिन आम आदमी भी जाने सुने सीखे पूछे कि वजू का हुक्म कहाँ है, वजू की तालीम वजू का तरीका कहाँ है, जाने देखे, अल्लाह उसके रसूल की इताअत का पता चलेगा कि हाँ ये इताअत है। और जो कहा जाता होगा कि अल्लाह उसके रसूल की इताअत है, अल्लाह उसके रसूल की तरफ से ये है दलील नहीं होगी, वहाँ दूध और पानी अलग हो जाए, ना आयत मिलेगी ना हदीस मिलेगी, और उसके बाद समझाने वाले की तकरीर चालू हो जाए। ईद मिलादुन्नबी की दलील पूछेंगे, अल्लाह उसके रसूल की इताअत है कहाँ है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तो मनाई थी, कितनी बार मनाई, 63 साल की ज़िंदगी गुजारे, 63 साल में 63 ईद मिलादुन्नबी मनाए या एक ईद मिलादुन्नबी मनाए, सहाबे किराम ने कितनी बार ईद मिलादुन्नबी मनाई है, तो होगी, जब मिली ही नहीं तो कहाँ से। तो आयत हदीस की तलाश करें, वला तवल्लौ अनहु वअंतुम तस्मऊन, और उससे एराज नहीं करो, इताअत तो इताअत, तवज्जो के साथ, एराज के साथ नहीं कि किसी को सलात का हुक्म दिया तो मुंह फेर करके कहा कि हाँ हमको भी मालूम है, खड़े करने के लिए कहा तो एराज करते हुए कहा कि चलिए हम हमको मालूम है, एराज नहीं है, एराज बहुत खतरनाक है। कहा इस हाल में कि तुम सुन रहे हो, जब नहीं सुने थे, नहीं मालूम था अल्लाह का फरमान क्या है, हदीस क्या है, तब तक तुम आज़ूर थे, अभी सुनने पर एराज, ये हराम, ये अल्लाह उसके रसूल की इताअत के खिलाफ है। और आगे अल्लाह ने बयान किया, वला तकुनु कल्लज़ीना क़ालू समिअना वहुम ला यस्मऊन, और तुम उन लोगों की तरह नहीं होना, उन लोगों जैसे नहीं बनना जिन्होंने कहा कि हमने सुना हालांकि वो नहीं सुनते। ये मुनाफिकीन की मुशाबहत है, जो बोलते हैं ज़बान से हम सुन लिए लेकिन मानते नहीं हैं, गोया के सुने नहीं हैं। मुनाफिकीन की, फासिकों की, अल्लाह उसके रसूल की इताअत से एराज करने वालों की मुशाबहत नहीं अख्तियार करना, ये हराम मुशाबहत है। सुनने के बाद दिल डरना चाहिए, मुशाबा का मनज अल्लाह ने बयान किया कि जब अल्लाह का जिक्र होता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और कोई अल्लाह का जिक्र अल्लाह के हवाले से अल्लाह का फरमान सुने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुने, और उसके बाद उसका दिल डरने के बजाय और बहादुर बन जाए, अपनी कराहत का इजहार करे, तो ईमान के लिए खतरनाक है। ये मुनाफिकीन की मुशाबहत है, जिनको मानना नहीं था तो मजबूरी में ऊपर से कुछ मानते थे। तो अपने अमल में अल्लाह उसके रसूल की इताअत करने वाले बने, अल्लाह उसके रसूल की इताअत को जाने कहाँ है और इताअत करने वाले बने,
ये उसूल का कायदा है। और एराज नहीं, कराहत नहीं, नापसंदीदगी नहीं, दिल में भी एतात हो, ज़बान पर भी एतात हो। दिल में कुछ है, ज़बान से कुछ है। आजकल इंशाअल्लाह काफ़ी बदनाम हो चुका है। इंशाअल्लाह अल्लाह का नाम है उसमें, अल्लाह का नाम लेकर के आदमी दिल में नियत नहीं होती मानने की, इंशाअल्लाह बोलता है ताकि वो चला जाए बोलने वाला। अल्लाह के नाम की बेहुरमती है, और इसका सबूत नहीं है कि नियत ना हो फिर भी इंशाअल्लाह बोलो। नियत के साथ करना है वादा है या नियत है तब इंशाअल्लाह बोलो, वरना बगैर इंशाअल्लाह के भी काम चला सकते हो। अल्लाह का नाम नहीं लो, दूसरा बोल दो, देखेंगे सोचेंगे, लेकिन इंशाअल्लाह कहें ताकि दूसरा धोखे में पड़ जाए चला जाए, ये ठीक नहीं। तो दिल में इताअत हो और फिर आदमी अमल से भी उसको पूरा करे। ये एक जामे कायदा है जिसके तहत दूसरे कवायद आते हैं। अल असलु साबे अंतरुद्द निज़ाअका इलल्लाह व रसूलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا النساء 59 ساتواں اصول یہ ہے کہ تم اپنے اختلاف کو اللہ کی طرف اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیرو، اپنا किसी भी चीज़ में इख्तलाफ हो जाए दो आदमियों के दरमियान, मियाँ बीवी के दरमियान, बाप बेटे के दरमियान, बाप बेटी के दरमियान, भाई भाई के दरमियान, पड़ोसियों के दरमियान, ईमान वाले हैं इस्लाम को मानने वाले हैं, झगड़ा कहाँ फेरना है? अल्लाह उसके रसूल की तरफ। ये अल्लाह का हुक्म है, ऐ ईमान वालों अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो, और तुम में से जो हुक्मरान हैं साहिब अमर हैं। फिर अगर तुम लोग इख्तलाफ कर बैठो, इख्तलाफ करो नहीं, इख्तलाफ कर बैठो, इख्तलाफ हो जाए किसी चीज़ में, तो उसको अल्लाह और रसूल की तरफ फेरो। किसी भी चीज़ में कहा को अल्लाह और रसूल की तरफ फेरो। अगर तुम पहले भी ईमानों का ईमान वालों, फिर अल्लाह ताला ईमान याद दिलाता है, अगर तुम अल्लाह और आखिरी दिन पर ईमान रखने वाले यानी अगर सच्चे हो, ईमान वालों ये काम करो, अगर ईमान वाले हो तो करो। ये ताकीद है और तकरार है, करना ही है। फिर उसकी फजीलत भी बयान कर दी, ये अंजाम के लिहाज से खैर सबसे बेहतर सबसे अच्छा। हमको भले दूसरी चीज़ खूबसूरत लगे मगर अंजाम यही इसी में। ये झगड़ा होता है, झगड़े में भी अमल है, झगड़े को हल करना भी अमल है, झगड़े को हल करना ये शरई अमल बन। झगड़े को हल करने के लिए अल्लाह ने ईमान वालों को खिताब करके कहा और बाद में भी ईमान याद दिलाया कि अल्लाह और अल्लाह की इताअत करो और रसूल की, और तुम में से जो हुक्मरान हैं उनकी इताअत करो सब। फिर अगर किसी भी चीज़ में तुम्हारा हो जाए हुक्मरानों के साथ हो, चाहे आवाम के साथ हो, उलमा के साथ हो, किसी भी चीज़ में इख्तलाफ हो जाए तो हुक्म दिया अल्लाह ने उसको फेरो अल्लाह रसूल। फिर हुक्मरानों की तरफ नहीं, हुक्मरान के साथ झगड़ा होगा तो उनकी तरफ फेरेंगे तो फिर फायदा क्या? हुक्मरान हो, खलीफा हो, अमीरुल मोमिनीन हो, सरदार हो, मैनेजर हो, साहूकार हो, कोई भी हो, अल्लाह और रसूल की तरफ शरीय अल्लाह उसके रसूल की तरफ किस तरह फेरेंगे? कुरान और सुन्नत की तरफ। यहाँ अल्लाह उसके रसूल के फैसले, अल्लाह उसके रसूल की तालीम है, अल्लाह उसके रसूल की इताअत उसमें मिलेगी। उसको फेरना है और उससे हल करना है। नहीं इल्म है तो दूसरे को ढूंढो जिसके पास
उस मसले में अल्लाह उसके रसूल की इताअत का इल्म है, क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, ये अल्लाह का हुक्म है, उसको फेरो सारे लोगों को बिला तफरीक, और किसी मामले को छोटा ना समझे, किसी भी मामले को छोटा ना समझे, उसके बारे में अल्लाह का हुक्म है, और कभी छोटी चीज़ का अंजाम बहुत बड़ा हो जाता है, हम उसको छोटा समझे और उसका अंजाम बड़ा हुआ। एक हफ्ता पहले एक आलिम साहब की तरफ से सवाल आया, मस्जिद के जिम्मेदारों ने उनको कहा जो भी जुमा में जो भी ऐलान करना है वो मिंबर से करें खुतबा ख़त्म करने से पहले, कैसा भी ऐलान। उन्होंने कहा मैं तो नहीं करूँगा, नहीं उन्होंने कहा कि उलमा से पूछेंगे, उलमा से रुजू करेंगे, देखें क्या जवाब मिलता है। जिम्मेदारों ने कहा कि इसमें उलमा ऐलान करना है, इसमें उलमा से पूछने क्या ज़रूरत है, ये ऐलान कोई ऐसा मसला है कि उसके लिए उलमा की तरफ रुजू करें, नहीं माने तो दलील दे दिया। दलील क्या थी, वो फुला मदनी साहब आए थे, वो खुतबे में ही ऐलान कर दिए थे, अब क्या क्या ऐलान था उसकी तफसील नहीं मालूम। ये हाल है, जितना ऐलान है किसी के मरने का, किसी की दावत का, किसी की दुकान का, सब मेंबर से जुमा में जुमा के खुतबे में शामिल कर दोनों उस बिल्ले। मुझे फ़ोन किया, मैंने बिल्कुल जवाब नहीं इसका, खुतबे जुमा अल्लाह का फरीजा है, अल्लाह का जिक्र है, इसके बारे में अल्लाह ने सूरह जुमा में कहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिय लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह वज़रुल बैअ। ऐ ईमान वालों, जब जुमा के दिन अजान दी जाए तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो। ऐलान कौन सा अल्लाह का जिक्र है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अमिला अमलन लैसा अलैहि फौरत, जिसने कोई ऐसा अमल किया इस फरमाया दिन तो मर्दूद है वो, क्या दिन में इसका सबूत है, फलां बीमार है उनके लिए दुआ करो, फलां ये करो, इसका सबूत है, बिल्कुल दरवाजा मत खोलिए, आज करेंगे कल मुसीबत बड़ी हो जाएगी। आज कोई हो सकता है ऐसा ऐलान हो जिसको आप कर दें, दरवाजा खोलने के बाद वो लोग न जाने क्या क्या ऐलान लाएंगे, सब उसी में करो, फिर एक दूसरी दलील आप ही बताएं। तो ताज्जुब हुआ मस्जिद के जिम्मेदारों की बात के बारे में कि जाम इस्लामी कुलतुल हदीस में हमारे उस्ताद शेख शमरानी कहते थे, लोगों का हाल बयान करते हुए कि युफ्ती बादुहुम बाद अल अवाम, युफ्ती बादुहुम बाद अवाम का लिए है कि उनमें से बाज बाज को फतवा देता है, आपस में ही मुफ्ती हैं वो, एक दूसरे के मुफ्ती हैं। मिसाल भी देता, कोई किसी के पास जगह है, अभी बैंक वाले वहाँ एटीएम लगाना चाहते हैं, तो जाता अपने दोस्त से पूछता है जो आलिम भी नहीं है कि यार बैंक वाले आए थे और वो चाहते हैं कि मेरी दुकान ले लें उसमें एटीएम लगाएं, मशवरे के नाम से, फतवे के नाम से नहीं, मशवरे के नाम से वो फतवा पूछता है। दोस्त कहता है ठीक है, अच्छी कमाई होगी, बैंक वाले बहुत देते हैं, दोस्त से मशवरे के नाम से फतवा लेकर के टिप लगा दिया नऊज़ बिल्लाह, इसका अंजाम बुरा है, क्या अल्लाह ताला क्या कह रहा है, कहीं से रिश्ता आ गया, अभी लड़के वाले कार मांग रहे, आलिम के पास जाने के बजाय अभी घर में भी होता है रिश्ता कबूल करे ना करे, मियाँ बीवी के दरमियान, लड़की के माँ बाप के दरमियान झगड़ा इख्तलाफ, वो कहती है कार दे दो, बाप नहीं देना चाहता है, तो दोस्तों से मशवरा लेता है, आलिम के पास नहीं जाता, दोस्तों से पूछता है, फलां से पूछता है, फलां से पूछता है, दोस्त लोग बोल देते हैं यार दे दो, तुम्हारी लड़की की शादी हो जाएगी, अच्छा रिश्ता है,
तो आपस मियां बीवी का झगड़ा वो दोस्त के यहाँ होता है। यहाँ अल्लाह कह रहा है कि किसी चीज़ में भी इख्तलाफ हो तो अल्लाह रसूल की तरफ फेरो। मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा वो झगड़ा नहीं है क्या? इस आयत के तहत वो झगड़ा नहीं आता है कि आपस में किसी भी ईमान वाले, बीवी भी ईमान वाली है, शौहर भी ईमान वाला है, अगर किसी चीज़ में तुम्हारा इख्तलाफ हो जाए तो अल्लाह उसके रसूल की तरफ फेरो। अगर अल्लाह पर और आखिर पर ईमान रखते, इसकी तफसील में और तहकीक में जाएंगे इस उसूल को याद रखते हुए, तो बड़े खतरनाक नतायज सामने मिलेंगे। कोई किसी से भी एक दुकान खोलनी है, फला तजारत करनी है, पूछो आलिम से, पूछो कौन सी तजारत कर रहे हैं, किस तरह तजारत कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं कि सब तजारत करने वाला ही समझ जाए, उसको तजारत आती है, लेकिन तजारत का तरीक़ा हलाल है कि हराम है वो मालूम होना चाहिए। उससे मालूम करो, उसके बाद फिर जो उस तजारत के का इल्म रखने वाले हैं उससे फायदा उठाओ। उलमा को घटिया समझेंगे या मशवरे के नाम से दूसरों से फतवे लेंगे तो कम से कम नुकसान ये होगा कि आयत पर अमल छूट जाएगा, कम से कम नुकसान ये। और आगे इस नुकसान के अलावा ये भी हो सकता है कि सारी तजारत हराम हो, सारी तजारत हराम हो, हलाल हो करके भी हराम तरीके की वजह से हराम हो गई, और कल इतना बड़ा अफसोस करना पड़े कि फिर हो सकता है कि उसकी वजह से हार्ट अटैक भी हो जाए, हो सकता है कि उसकी वजह से घर में फसाद बर्पा हो जाए, हो सकता है कि हराम खाने पर मजबूर हो जाए, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। कोई भी झगड़ा हो, इख्तलाफ हो, ज़रूरी नहीं कि मारपीट हो, मामूली जब इख्तलाफ हो गया, झगड़ा तो होना ही नहीं चाहिए, जो भी हो गया अल्लाह उसके रसूल कुरान सुन्नत, जो कुरान सुन्नत का इल्म रखते हैं वो नहीं जो दूसरी किताबों से फतवे देते हैं, कुरान सुन्नत से फतवे देने वाले, कुरान सुन्नत से बयान करने वाले उनकी तरफ रुजू करें। ये एक अजीम शरी उसूल है जो हमारे घर के अंदर और बाहर हर जगह नाफिज होना चाहिए। हमारा अमल सही होगा, हमारा पूछना, हमारा झगड़े को हल करना शरी अमल होगा जिस पर अल्लाह के यहाँ चल पाएंगे। इसके खिलाफ करने की सूरत में आयत पर अमल भी फौत होगा और अमल भी बर्बाद हो सकता है, तजारत भी खराब हो सकती है। अल्लाह ताला वाखिरु दावना अल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।